सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि वीडियो लोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। हेलो रिवर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक हैं। रिवर्स, ये वीडियो बनाई है आप सर्दी के बचाव के लिए। कराची में अभी सर्दी बहुत पड़ रही है। अभी एकदम सर्दी आई है। मैंने सोचा एक वीडियो अपलोड कर दूं। फिंच का जोड़ा है, इसमें माशाल्लाह बच्चे हैं। एक ये फिंच का जोड़ा है, एक ये फिंच का जोड़ा है। ये वजीर का जोड़ा है, ये फिंच का जोड़ा आ गया। ये नाजिम वजीर के जोड़ा है। पट्टे हैं माशाल्लाह, पट्टे बाहर आ गए। इंशाल्लाह इनकी भी वीडियो बना के अपलोड करूँगा। ये जावा का जोड़ा है। माशाल्लाह मैंने छोटा सा सेटअप बनाया हुआ आपकी दुआ से। इंशाल्लाह बड़ा सेटअप की उम्मीद है और इंशाल्लाह बनाऊंगा।